की पटरी के किनारे जाकर एक नन्हा सा पौधा लगाता और उसे पानी देता। धीरे धीरे वह पौधा बड़ा होकर एक घना पेड़ बन जाता है जिसमें मीठे फल लगाते हैं। अब मुर्गी का बच्चा उसी पेड़ की छांव में खेलता, उसके फलों को खाता और उसके साथ खुशी से रहता। लेकिन एक दिन तेज रफ्तार ट्रेन उसी पटरी पर आ रही थी। मुर्गी का बच्चा घबरा जाता है, दौड़कर ट्रेन को रोकने की कोशिश करता, लेकिन ट्रेन नहीं रुकती और जोरदार टक्कर से पेड़ उखड़ जाता है। मुर्गी का बच्चा दुखी होकर रोने लगता है। लेकिन अगले ही दिन टूटे हुए पेड़ की जड़ से एक नया नन्हा सा पौधा निकल आता है और जल्दी ही उसमें फिर से मीठे फल लग जाते हैं। अब